तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं, कुछ ही देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू हो जाएगी। मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मिजोरम और तेलंगाना, ये पांच राज्य हैं जहां पर विधानसभा के चुनाव होने, और माना यह जा रहा है कि मध्य प्रदेश, तेलंगाना और राजस्थान, ये तीन राज्य जो हैं यहां पर एक चरण में चुनाव होगा, जबकि छत्तीसगढ़ में दो चरणों में चुनाव होने वाला है। मुख्य चुनाव आयुक्त जो हैं वो पहुंच चुके हैं और कुछ ही देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होने वाली है। बस रणभेरी बस बजने ही वाली है, बहुत ज्यादा वक्त नहीं है, बिल्कुल 12 बजे का जो समय रखा गया था, देखिए 12 बज चुके हैं, 12:01 हुआ है और प्रेस कॉन्फ्रेंस बस कुछ ही देर में अब शुरू होने वाली है। तब तारीखों का ऐलान कर दिया जाएगा, नॉमिनेशन कब करना है, प्रत्याशी जो हैं वो कब अपना नाम वापस ले सकते हैं और तमाम जो बातें हैं वो कुछ ही देर में साफ कर दी जाएंगी। तो ये बड़ी खबर इस वक्त आपको, और दिल्ली से ये सीधी तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। चुनाव आयोग की तरफ से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई है और जैसे ही ये प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म होती है वैसे ही आचार संहिता तत्काल प्रभाव से लागू हो जाएगी। तो रणभेरी बस बजने को है, कितने चरणों में चुनाव होता है, कैसे चुनाव आयोग ये इस बार रखेगा, क्या तैयारियां रखेगा, निगरानी क्या बहुत होने वाली है, बहुत सारी चीज़ें जो हैं इस बार हो सकता है, क्योंकि हर बार जब चुनाव होता है तो चुनाव आयोग उसमें कोई ना कोई एक नवाचार जरूर करता है। तो अब देखना होगा कि इस बार क्या नवाचार चुनाव आयोग करता है, क्योंकि जैसे जैसे लोकतंत्र के पर्व हम मनाते जा रहे हैं वैसे। आई हैव विद मी द हॉनरेबल चीफ इलेक्शन कमिश्नर श्री राजीव कुमार जी, द हॉनरेबल इलेक्शन कमिश्नर श्री अनूप चंद्र पांडे जी एंड द हॉनरेबल इलेक्शन कमिश्नर श्री अरुण गोयल जी। We also have with us today senior officials from the EC headquarters. I am B. Narayanan, DG Media for the Commission. The format is as follows. There will be opening remarks by the CEC along with presentation. We will share the PDF copy of the presentation with all of you after the event is over. Following this, there will be a brief question and answer session. When you want to ask a question, raise your hand. Wait for the chance to be called to put your question. I will direct the micer to come to you. When it's your turn, introduce yourself and your organization and then ask your questions. Please keep your mobiles on silent mode. Sir, I request you to deliver your opening remarks. My colleague, Honorable Election Commissioner Shri Anup Chand Pandey ji on my right side and Shri Arun Goel ji on my left, ECI officials, and friends from media in such a large number, very good morning to you. I hope you had a good weekend. You were all worried that the conference may happen during weekend, so I hope you had a good weekend and it's a good starting on Monday. Friends, as you are aware, we have gathered here today to declare the schedule for the elections to the legislative assemblies of Mizoram, Chhattisgarh, Rajasthan, Madhya Pradesh and Telangana. And we have gathered here today after a significant hiatus of 6 months. We met last. And as we stand on the cusp of elections in these states, it is worth noting that these polls hold a unique significance, not only for the residents of these states but also for the nation. We will now, after this, meet in this form for the 24 elections. In the span of 40 days, the Commission has visited all the five states, and held very detailed discussions with the political parties there, with the enforcement agencies of the central government and the state government. For example, all across the spectrum, to just tell you, income tax, excise, DRI, narcotics, coastal guards, state police, banks, RBI, civil aviation, everyone, whosoever is involved in some form of enforcement for the elections, RPF, Railway Protection Force, GRP, so everyone. So what transpired, what did they tell us and what did we told them, all that I will brief you. We met the political parties representatives aur unke bhi jitne sujhav, jitne feedback the wo hum sab logon ne liye, uske bare mein bhi main thoda aapko bataunga. I'll use this opportunity to brief you about what had happened during these last 6 months when we have started the preparation for the elections. Mujhe maloom hai ki aap log schedule janne ke liye ichhuk hain zyada,
लेकिन इस अपॉर्चुनिटी को हम यूज़ करेंगे आपको ये बताने के लिए कि कितनी मेहनत इन चुनावों को कराने के लिए होती है. सो फ्रेंड्स, जस्ट टू गिव यू एन ओवरव्यू, द मिजोरम असेंबलीज टर्म इज ऑन 17th December 2023, देन ऑल ऑफ द अदर्स इन द लेटेस्ट बाई 16th of January 2024. And there are total assembly constituencies, number is 679 if you total up assembly constituencies of Mizoram, Chhattisgarh, Madhya Pradesh, Rajasthan and Telangana. To jo ye 679 assembly constituencies hain, wo puri country ki 4200 lagbhag legislative assembly constituencies ka 1/6 hain. Aur isi prakar se jo inke electors hain, जो 16.14 करोड़ है कंबाइंडली, वो भी लगभग लगभग 95 करोड़ वोटर्स के 1/6 है. सो द एंटायर कंट्री बाय दैट स्टैंडर्ड वुड बी गोइंग टू पोल्स इन ऑलमोस्ट इन द 1/6 ऑफ द कंट्रीज स्प्रेड ऑफ द वोटर्स एंड द असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसीज. द जनरल ओवरव्यू इफ यू वर टू गिव यू, द मिजोरम हैज 8.52 लाख वोटर्स, छत्तीसगढ़ 2.03, मध्य प्रदेश 5.6, राजस्थान 5.2, तेलंगाना 3.17 एंड टोटल वोटर्स इन दीज स्टेट्स वुड बी टोटलिंग टू 8.2 करोड़ मेल एंड 7.8 करोड़ फीमेल वोटर्स. वेरी इंटरेस्टिंग फैक्ट इज दैट फर्स्ट टाइम वोटर्स इन दीज स्टेट्स वुड बी 60.2 लाख. आई वुड elaborate on this point little later when I come to that. But this emphasis during the special summary revision in these states has been such that we have concentrated on the enrollment of the young voters, PWD voters, 80 plus voters, centenarian voters, and also the improving the election gender ratio for these states. Agar aap dekhenge तो जो PWD हैं उसके टोटल वोटर्स की संख्या 17.34 लाख है, विच इज हु आर आल्सो एंटाइटल्ड टू वोट फ्रॉम द कंफर्ट ऑफ देयर होम इफ दे आर नॉट एबल टू कम टू द पोलिंग स्टेशन. सिमिलरली 80 प्लस 24.7 एंड सेंटेरियन वोटर्स 32410. ऑल दीज थ्री कैटेगरीज को पहली बार असेंबली इलेक्शंस में अपने घर से वोट की सुविधा प्राप्त होगी. फ्रेंड्स, द लास्ट कॉलम अगर आप देखेंगे इलेक्शन इलेक्टर जेंडर रेशियो, तो दो स्टेट में ये जेंडर रेशियो ज्यादा फेवरेबल है विमेन का. इट इज 1063 एंड 1012, विच इज अ वेरी हैप्पी स्टेट. इन अदर स्टेट्स ऑल्सो इट हैज इंप्रूव्ड बिकॉज ऑफ द स्पेशल एफर्ट्स अंडरटेकिंग ड्यूरिंग द SSR, और इस SSR की वजह से इन सब में भी ये इलेक्टर रेशियो काफी बड़ा है. तेलंगाना इज ऑल्सो वेरी हाई, 9998, एंड सो देर इज इंप्रूवमेंट इवन इन द राजस्थान. नाउ इफ यू लुक एट द इंक्लूसिव इलेक्टरल रोल, वी आर एम्फेसाइजिंग ए लॉट. लेट मी रिपीट, जो इलेक्टरल रोल है वो पूरी तरीके से प्योर हो, वो पूरी तरीके से हेल्दी हो, इसके ऊपर में बहुत एम्फेसिस है. और ये भी मैं आपको अभी बताऊंगा कि जो SSR पूरी कंट्री का है वो भी शुरू होने वाला है. सो जस्ट टू से दैट वुमेन वोटर्स, यंग वोटर्स, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स, पर्संस विद डिसेबिलिटीज, सीनियर सिटीजन्स, ट्रांसजेंडर्स, सबके ऊपर में इस SSR में जो इन पांच स्टेट्स में हुआ विशेष अभियान चलाया गया ताकि पूरा का पूरा जो इलेक्टरल रूल है उसमें पहले सबको शामिल करें और फिर सबको हम वोटर पोलिंग स्टेशन पे लेके आए. सो दिस इज द एफर्ट, हाउ डू वी फर्स्ट एंटर देम इनटू द रोल एंड देन ब्रिंग देम टू द पोल. सो फ्रॉम रोल टू पोल इज द एम्फेसिस बाय विच वी आर ऑल वर्किंग. सो नाउ फ्रेंड्स, वेरी इंटरेस्टिंग एंड ए स्पेशल एफर्ट विच द कमीशन इज अंडरटेकिंग. ये जो पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं पूरी कंट्री में, 75 ऐसी कम्युनिटीज हैं, और कमीशन ने ये बीड़ा उठाया है कि हम इनको सबको जो लास्ट पंक्ति में है, दे आर ऑलमोस्ट द लोएस्ट इन द ह्यूमन डेवलपमेंट इंडाइसेस इन द एंटायर कंट्री, इन द अमंगस्ट द वोटर्स. सो वी विल एनरोल देम फुल्ली. एंड एज ए हैप्पी रिपोर्टिंग टू यू, इन दीज फोर स्टेट्स वी हैव 12 PVTGs
एंड दे हैव बीन एनरोल्ड 100%। तो ये हमें बड़ी खुशी का विषय है कि 100% एनरोल हुई हैं, और हम आपको ये भी दिखाएंगे कि इनको किस प्रकार से हम पोलिंग स्टेशंस में लाने की कोशिश करेंगे। अगर यूथ की बात करें तो 60 लाख जो यूथ हैं वो ऐसे हैं जो फर्स्ट टाइम वोटर्स होंगे 18 to 19 years इन दीज 5 states। एंड एज यू आर ऑल अवेयर देर वॉज एन अमेंडमेंट फॉर क्वालिफाइंग डेट्स टू बी चेंज टू 4 dates इंस्टेड ऑफ द फर्स्ट जनवरी ऑफ द एवरी ईयर। सो उसकी वजह से 15.39 लाख वोटर्स आर सच हु आर कंप्लीटिंग देयर 18th ईयर आफ्टर द 1 जनवरी 2023। And because of this amendment, 15.3 lakh voters would be able to exercise their franchise in this election. This is the positive effect of that amendment which we brought. And in line of that, we are also taking up to showcase that these 2900 plus polling stations would be managed by our youngest employees, so that we also focus on and tackle the youth apathy which we keep encountering in states after states. Similarly, if we come to women, as I mentioned earlier, women ka jo gender ratio hai wo bhi lagatar improve ho raha hai. So Chhattisgarh has improved from 995 to 1012, for Madhya Pradesh from 917 to a jump of 945, Mizoram again from 1051 to 1063 gender ratio, and Rajasthan and also Telangana from 982 to 998. And net addition of the female electors, which is also a very happy state for us, is 23.6 lakhs. तो अब effort ये है कि उनको पहले हमने poll में जोड़ दिया और अब हम उनको polling stations पर लेके आए by providing them all kinds of facilities which are possible. How do we do that? So if you look at the inclusive and pure nature of the electoral roll since the efforts we are making after the second SSR which happened in these 5 polling states, 57.89 lakhs is the total addition, and this happened, there is an house to house survey which is happening which happened in these states and which is also happening in the entire country in a run up to the SSR for the entire country. Deletions were 20.59 lakhs, and most importantly the modifications. किसी का एड्रेस गलत है, किसी का फोटो ठीक नहीं है, किसी का फोन नंबर डला हुआ नहीं है, सबके लिए 22.35 lakh modifications, और 18 to 19 age group में 18.37 lakh additions. ये सभी स्लाइड्स की कॉपी आपको साइड बाय साइड मिल रही होगी. These are being put on the media's website and all. So you don't have to repeat this. I am sure you are getting it side by side, and it will be posted also in our website immediately. Next, before coming to the overview of polling stations, friends, through you let me tell everybody, all voters in the country, that the general SSR hai, summary revision for the year 24 would start from 17/10/23. Draft rolls will be published ऑन 17/10/23। तो मेरे सभी वोटर्स से आपके माध्यम से अनुरोध है कि अपना अपना नाम देखें, अपना अपना पोलिंग स्टेशन देखें, कोई भी नाम किसी को ऐड कराना है, या हमारे यंग वोटर्स को तो ऐड कराएं, महिलाओं को जिसको भी ऐड कराना है ऐड कराएं, उसमें किसी को चेंज करना है, फोटो चेंज करनी है, मोबाइल नंबर लिखना है तो लिखाएं। घर घर में हाउस टू हाउस सर्वे इज बींग वुड बी अंडरटेकन बाई BLOs फ्रॉम 17/10/23 टू 30/11/23, यानी 17 अक्टूबर 23 से 30 नवंबर 23 तक पूरी कंट्री में किसी को भी वोटर लिस्ट से संबंधित कोई भी एडिशन कराना है, डिलीशन कराना है, कोई भी नाम में मॉडिफिकेशन कराना है, एवरीबडी इज वेलकम टू डू दिस, आइदर थ्रू BLO और थ्रू दी वोटर हेल्पलाइन BHA एप्लीकेशन, यू कैन डायरेक्टली डू दिस। So I would use through you, I would appeal through you to everybody to kindly make these changes. Friends, now coming to the polling stations, there would be 1.77 lakh polling stations in these 5 states. And of which 1.01 would have webcasting facility. We have prescribed 50% webcasting,
and with a liberty to the states on the basis of vulnerabilities to increase it on their own. So this would be close to 1.01 lakh. Then all this would be monitored through the control rooms, and the number of women managed polling stations would be, there would be 17,734 polling stations which will be model polling stations. There would be PWD managed polling stations, 621, and women managed would be 8,192, more than one in most of the constituencies. Coming to the assured minimum facilities, every polling station would have toilet, drinking water, ramp, light, help desk, signage. Sabhi polling stations pe suvidha hogi. Aur prayas ye hai ki pehle aapko puri tarike se voter list mein shamil karein. Shamil karne ke baad aapki jo voting experience hai polling station pe, usko bhi aur sahaj aur sugam banaye, aur usko ye bhi madhyam banaye कि सोसाइटी में पीडब्ल्यूडीज, ट्रांसजेंडर, वुमेन, ओल्ड एज, सब किसी को सेंसिटिविटी स्पेसिफिकली एक थ्रू दी मीडियम ऑफ द वोटिंग इट गेट्स रिफ्लेक्टेड एंड एंटायर वी शोकेस एंड वी पुट एन एग्जांपल बिफोर द सोसाइटी दैट यस एट द पोलिंग स्टेशन व्हेन वी कैन डू दिस रेस्पेक्ट एंड द सेपरेट ट्रीटमेंट फॉर देम व्हिच इज देयर ड्यू. Why can't we do it elsewhere in the society? So this is our modest effort to bring this fact into the limelight. Coming to the elderly voters, as you know, in all these states also, they will have the facility to vote from their home. Form 12D, 5 din ke andar, wo bhar sakte hain. Similarly, next. ये भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग है स्लाइड जो आपको दिखाना था. बहुत सी जगहें ऐसी हैं जहां पर हम लोग अंदर जा रहे हैं ताकि हर वोटर के पास पहुंच सकें. अगर आप फर्स्ट स्लाइड देखेंगे, ये फर्स्ट टाइम पोलिंग स्टेशन है, 8 किलोमीटर इससे बचेगा चलना, जगदलपुर, बस्तर, छत्तीसगढ़, दिस इज दोज एरियाज. सिमिलरली इन राजस्थान, दिस इज ऑल्सो न्यू बूथ. तो एक स्पेशल कोशिश है कि जो लोग को कम से कम चलना पड़े, वैसे भी हमारा नियम है कि 2 किलोमीटर के अंदर में हम देंगे, बट जहां पॉसिबल नहीं था वहां भी हम भर रहे हैं. इसी प्रकार से जो हमारे, मैंने आपको बताया था, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हैं, उनके लिए भी हम स्पेशल पोलिंग स्टेशंस बना रहे हैं. बफर जोन ऑफ फैन के अंदर में ये पोलिंग स्टेशन होगा, जो कि मांडला MP में, जस्ट द शोकेसिंग. और अगर आप नेक्स्ट वाला देखें, पिपरिया डिस्ट्रिक्ट नर्मदा MP, इसमें 165 किलोमीटर्स फ्रॉम डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर, ट्राइबल डोमिनेटेड डिस्ट्रिक्ट, पीपल विल गो एंड दिस इज द काइंड ऑफ रिवर्स एंड ऑल टेरेन दे विल क्रॉस. दिस इज इन मिजोरम, 22 नॉन मोटरेबल पोलिंग स्टेशन. तो ये सिर्फ इसलिए आपको दिखा रहा है कि जो पोलिंग पर्सनल है वो कितनी मेहनत से, कितनी दूर में अपना ड्यूटी करने जाते हैं. और 6 महीने की तैयारी सिर्फ इसीलिए है जिससे कि सबको सुविधाएं मिल जाएं. और इसीलिए आई विल लाइक टू अपील थ्रू यू टू ऑल दी वोटर्स ऑफ दीज 5 स्टेट्स कि अगर हमने इतनी मेहनत की है तो आप भी कम से कम वोट देने के लिए जरूर आएं. स्पेशल रिक्वेस्ट टू यूथ, वीमेन एंड दी पीपल लिविंग इन अर्बन एरियाज, दोज वेयर वी सी अ लिटिल एपैथी. फ्रेंड्स, आपको पहले भी ये बताया है हमने कि सी विजिल के माध्यम से कोई भी शिकायत कर सकता है किसी भी तरीके की इंड्यूसमेंट की, और जिसके पास हम 100 मिनट में पहुंचेंगे. और इसका प्रयोग में रिसेंटली हेल्ड इलेक्शंस में हमें काफी शिकायतें मिली हैं और इंड्यूसमेंट रोकने में भी मदद मिली है. नो योर कैंडिडेट्स, ये हम हर स्टेट में दिखा चुके हैं कि किसी की भी अगर आपराधिक पृष्ठभूमि है तो उस आपराधिक पृष्ठभूमि वाले कैंडिडेट को अपने बारे में 3 बार न्यूज़पेपर में देना पड़ेगा, टीवी में देना पड़ेगा, और उसकी पॉलिटिकल पार्टी को भी आगे बढ़ के ये लिखना पड़ेगा कि उन्होंने ऐसे कैंडिडेट को क्यों चुना. क्या उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में जो आपराधिक पृष्ठभूमि के कैंडिडेट चुने गए हैं उनके अतिरिक्त कोई और उपलब्ध नहीं था. वंस दे गिव दिस इंफॉर्मेशन, इट इज फॉर द वोटर टू डिसाइड ऑन द बेसिस ऑफ एन इन्फॉर्म चॉइस एज टू वॉट ही वॉन्ट्स टू डू. अनदर न्यू इनिशिएटिव वी हैव टेकन इज ऑन द इंटीग्रेटेड इलेक्शन एक्सपेंडिचर मॉनिटरिंग.
कुछ समय पहले, और इसके भी बहुत अच्छे रिजल्ट हम सोचते हैं हमें मिलेंगे। और ये एक ट्रांसपेरेंसी और ईज ऑफ कंप्लायंस के लिए नया इनिशिएटिव है, जिसमें जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनको 31 अक्टूबर तक कंट्रीब्यूशन रिपोर्ट देनी होती है कि उन्हें कहां से कितने पैसे मिले, और उसी के बेसिस पे उनको इनकम टैक्स की छूट मिलती है। तो पीछे देखने में आया था कि इसके बारे में कुछ सूचनाएं समय पर भी नहीं आती थीं, और कुछ ऐसे केस भी थे जिसमें छूट नहीं वाजिब होने के बाद भी ले ली गई थी। तो इन सभी चीज़ों को भरने के लिए, कंप्लीट करने के लिए नाउ न्यू आईटी सिस्टम हैज बीन स्टार्टेड, एंड इन विच द कंट्रीब्यूशन रिपोर्ट विच इज ड्यू ऑफ एवरी ईयर बाय 31 अक्टूबर वुड हैव टू बी फिल्ड। सिमिलरली एनुअल ऑडिट रिपोर्ट्स पॉलिटिकल पार्टीज को अब इसी आईटी टूल्स में डिजिटल मोड में देनी पड़ेंगे, और एक और रिपोर्ट उन्हें देनी होती है पॉलिटिकल पार्टीज को आफ्टर एवरी इलेक्शन, जिसमें वो रिपोर्ट 30 दिन के अंदर देनी होती है जैसे ही चुनाव खत्म हो, और 75 डेज के अंदर में फाइनल रिपोर्ट, ताकि उस इलेक्शन में कितना खर्चा पॉलिटिकल पार्टी ने किया। तो अब हमारे पास किस कैंडिडेट ने कितना खर्चा किया ये तो होगा, साथ ही साथ पॉलिटिकल पार्टीज ने इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के थ्रू ये भी होगा। दिस विल हेल्प इन ईज फॉर द पॉलिटिकल पार्टीज टू फिल अप दिस डिटेल्स ऑनलाइन, एंड वुड ऑल्सो हेल्प अस इन कीपिंग इट एट वन प्लेस एंड डू वॉट एवर असेसमेंट एंड एनालिटिक्स इज पॉसिबल इन एडिशन टू हाउस कीपिंग। सिमिलरली जो इंड्यूसमेंट फ्री इलेक्शंस का फोकस चुनाव आयोग और गंभीरता के साथ दे रहा है, उसके लिए भी एक इलेक्शन सीजर मैनेजमेंट सिस्टम इस बार नया शुरू किया जा रहा है इन 5 असेंबली इलेक्शंस में। व्हाट इज दिस? जितनी भी एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं, हम सबको कुछ ना कुछ स्ट्रांग डायरेक्शंस देते हैं, जो मैं इसके तुरंत बाद आपको दिखाऊंगा बिफोर कमिंग टू द शेड्यूल, कि आप जो भी सीजर कर रहे हैं उसको भरिए, डोंट वर्क इन साइलोज, वर्क इन ए कोऑर्डिनेटेड मैनर, बट इट डजंट गेट कोऑर्डिनेटेड ऑफन। सो दिस सिस्टम विल गिव एन एक्सेस, विल ऑन बोर्ड ऑल द सेंट्रल एंड स्टेट एनफोर्समेंट एजेंसीज ड्यूरिंग द इलेक्शन पीरियड, एंड दे विल हैव टू रिपोर्ट एज सून एज एनीथिंग, एनी एक्शन दे टेक, एंड इफ दे डोंट फिल अप इट विल ऑल्सो टेल अस दैट फॉर सो लॉन्ग नो एक्शन हैज बीन टेकन बाई ए पर्टिकुलर एजेंसी। दिस विल ऑल्सो हेल्प अस इन कंपाइलिंग, डू द ट्रेंड एनालिसिस, डू वेरियस काइंड ऑफ थिंग्स पॉसिबल इन दैट पर्टिकुलर स्टेट। और आप सब अवगत हैं कि हर स्टेट के बहुत सारे स्टेट स्पेसिफिक इंड्यूसमेंट रिलेटेड इश्यूज हैं। अगर मिजोरम में इंटरनेशनल बॉर्डर है तो राजस्थान में भी वही इशू है, तो कहीं पर इंटर स्टेट ड्रग्स की प्रॉब्लम है, तो कहीं पर एक्सेस कैश और मनी पावर की प्रॉब्लम है। ऑल दैट विद द हेल्प ऑफ द रिस्पेक्टिव एनफोर्समेंट एजेंसीज वुड गेट कोलेटेड, एंड वी होप वुड ऑल्सो गेट एनालाइज्ड ऑन ए फार मोर रियल टाइम बेसिस, सो दैट वी कैन टेक करेक्टिव एक्शंस एंड वी कैन नज देम और वी कैन अप्रिशिएट देम। इन दिस रेफरेंस वी हैव गॉट सम चेक पोस्ट एस्टेब्लिश्ड विच इज इन मिजोरम, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, तेलंगाना, इन ऑल 940 चेक पोस्ट। दीज 940 चेक पोस्ट बिलोंग टू डिफरेंट एनफोर्समेंट एजेंसीज विच इज नेमली बाय एंड लार्ज पुलिस, स्टेट पुलिस, एक्साइज, कॉमर्शियल टैक्सेस, फॉरेस्ट एंड ट्रांसपोर्ट। तो इन सब पांचों की जो पावर्स हैं वो अपने अपने एक्ट के अंदर में अलग अलग पावर्स हैं। नाउ व्हाट वी हैव डायरेक्टेड देम टू डू ए कोऑर्डिनेटेड एफर्ट रिस्क का, आई मीन पूल देयर रिसोर्सेज, एस्टेब्लिश सिनर्जीज, पांचों एक साथ मिलकर काम करें। और क्या काम करें? इन 940 प्लस चेक पोस्ट पर इंटरस्टेट बॉर्डर्स में दे विल कीप ए वेरी स्ट्रॉन्ग वॉच, एंड वी हैव ऑलमोस्ट टोल्ड देम टू ड्राई अप इन फ्लो ऑफ कैश, लीकर एंड ड्रग्स। आपको जब पिछले कर्नाटका इलेक्शन हुआ तो वहां जाने के बाद जब हम रिव्यू करके आए तो जो 2018 का सीजर था वो एमसीसी अनाउंस होने तक उससे ज्यादा स्टेट गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ने कर दिया था। सो दिस इज ए रिन्यूड फोकस, एंड ऑल दी चेकिंग ऑफ कार्गो मूवमेंट थ्रू नॉन शेड्यूल्ड चार्टर्ड फ्लाइट्स।
दिस वी विल इशू द गाइडलाइंस ऑल्सो इन ग्रेटर डिटेल. ऐसी संभावना होती है कि जो पैसेंजर्स के अलावा कार्गो मूवमेंट्स है उसमें भी कुछ ना कुछ इन पोल बाउंड स्टेट्स में कोई मटेरियल इंड्यूसमेंट के थ्रू जा सकता है. कार्गो के पार्सल्स का रेलवे और पोस्टल डिपार्टमेंट के थ्रू भी चेकिंग शुरू हो. मनी पावर ऑल दीज एजेंसीज हैव बीन स्ट्रिक्टली आस्क्ड टू कीप ग्रेट स्ट्रिक्ट विजिल एंड रिपोर्ट इन दिस सिस्टम विच वी हैव स्टेटेड जस्ट बिफोर दिस. नंबर ऑफ ऑब्जर्वर्स विल बी डिप्यूटेड, द जनरल ऑब्जर्वर्स, पुलिस ऑब्जर्वर्स एंड द एक्सपेंडिचर ऑब्जर्वर्स एंड एडिक्वेट CAPF. सिमिलरली द डायरेक्शंस अगेन एट द पोलिंग स्टेशंस वेयर एवर नेसेसरी विल कीप द फीमेल स्टाफ टू चेक इम्पर्सोनेशन. वी विल कीप पोलिंग पार्टीज टू मूव ओनली इन द ऑफिशियल व्हीकल्स, ताकि जैसे पिछले चुनाव में एक आध जगह एक प्राइवेट व्हीकल में बैठ गए थे उस तरह की घटना ना हो. यह भी कहा गया है स्पेसिफिकली कि वोटर इंफॉर्मेशन स्लिप्स को चुनाव से कम ऐसा नहीं कि पहले दिन या दूसरे दिन में ही दें, एक आध हफ्ता पहले से कम जरूर बांट दें सो दैट पीपल कैन नो विच बूथ विच प्लेस. दो वी रिक्वेस्ट देम टू चेक दैट मच इन एडवांस ऑन द वोटर हेल्पलाइन ऐप. नया एक और चेंज इस बार किया गया है बिकॉज ऑफ द एक्सपीरियंस विच वी हैड इन सर्टेन स्टेट्स. जो पोलिंग पर्सनल हैं उनको पोस्टल बैलेट मिलता था और पोस्टल बैलेट मिलने के बाद वो उसको घर ले जा सकते थे और कभी भी बाई पोस्ट भेज सकते थे टिल द डेट ऑफ काउंटिंग. दैट्स द स्टैंडर्ड प्रैक्टिस फॉर द पोस्टल बैलेट. इट हैज बीन चेंज्ड नाउ. ये इसलिए कि बहुत सारे पोलिंग पर्सनल्स कुछ कुछ स्टेट में कंबाइन होके पोस्ट पोल अपनी कोई न्यूसेंस वैल्यू क्रिएट करते हैं बिकॉज मार्जिन्स बहुत कम होते हैं, तो अगर 100 200 400 लोग भी मिल जाएं तो वो इन्फ्लुएंस कर सकते हैं. सो दिस कुड बी ए पोस्ट पोल अपॉर्चुनिटी फॉर सम टू इन्फ्लुएंस द वोटर्स और इन्फ्लुएंस द रिजल्ट्स. देयरफॉर ऑल ऑफ देम नाउ ऑनवर्ड्स इन ऑल द इलेक्शंस विल वोट ओनली एट द फैसिलिटेशन सेंटर व्हेन दे कम फॉर ट्रेनिंग. दिस इज बिफोर, सो दिस विल बी फिजिकली कलेक्टेड एंड द पोस्टल वैलेट facility is available in the same sense but at the facilitation center. Next, now coming to friends, after mentioning that we are focusing far more on the inducement free elections because money power is one thing which we want to restrict, we now will come to the schedule which you are awaiting state by state. And now to start with from the Mizoram, the date of poll will be 7th November and date of counting would be 3rd, which is common of course for all the states, and elections in all these states would be completed by 5th of December. So date of poll is 7th November. Similarly, in case of Chhattisgarh, the elections would be in two phases. The date of poll would be 7th November and 17th November. The nominations after Mizoram in the for the two first phase of the Chhattisgarh would happen on 20th, the 13th, and the last date would be 20th, date of poll being 7th November and for phase 2 17th November. In Madhya Pradesh this coincides with the second phase of Chhattisgarh and date of poll would be 7th November. So first Mizoram and the first phase of Chhattisgarh, then second phase of Chhattisgarh and one phase in Madhya Pradesh. Thereafter Rajasthan, where the date of poll will be 23rd November in one phase entirely in Rajasthan. The date of issue of gazette notification would be 30th October and date of counting for everyone being 3rd of December. Telangana would go last to the poll and date of poll is 30th November with the date of issue of gazette notification being 3rd of November, and the entire election process would be complete by 5th of December. So this is what is the schedule, and again I request all of you, through all of you, to all the voters to please come
एंड एक्सरसाइज इन द फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी इन ए ट्रू सेंस. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू. थैंक यू फॉर दोज डिटेल्ड रिमार्क्स सर. जस्ट होल्ड ऑन. फ्लोर इज ओपन फॉर क्वेश्चन. डोंट स्टैंड अप, जस्ट कीप सिटिंग एंड जस्ट पुट अप योर हैंड्स एंड आई विल डायरेक्ट द माइकर टू कम टू यू. ये पांचों स्लाइड्स की डेट वैसे अभी आपको भेज दिया होगा. इट्स बीइंग ट्वीटेड बट हम दोबारा रिपीट कर दीजिए. या मिजोरम विजिबल टू ऑल. नेक्स्ट मध्य प्रदेश डेट ऑफ पोल 17th November. राजस्थान 23rd November एंड तेलंगाना 30th November. वी आर डूइंग काउंटिंग ऑन 3rd of December एंड फिनिशिंग द एंटायर इलेक्शन एक्सरसाइज ऑन 5th of December 23. या फ्लोर इज ओपन फॉर क्वेश्चंस. जेंटलमैन द फर्स्ट रो. या उनको माइक दे दीजिए. विल कम टू यू नेक्स्ट. आपको आएंगे सेकंड. गुड आफ्टरनून सर. मोहित दुबे हूँ सर, न्यूज नेशन चैनल से. सर मेरा सवाल ये है कि खासतौर पे अगर छत्तीसगढ़ और तेलंगाना के परिप्रेक्ष्य में है, छत्तीसगढ़ में दो चरणों में आप मतदान करा रहे हैं, नक्सल प्रभावित इलाका है कई. सरकार का दावा है कि नक्सलिज्म तो हमने खत्म कर दिया, लेकिन इस बार भी आप दो चरणों में मतदान करा रहे हैं. कितनी बड़ी चुनौती जो है नक्सल प्रभावित इलाकों में होगी आपको मतदान कराने के मद्देनजर, क्योंकि 7 राज्यों की सीमा छत्तीसगढ़ से जुड़ती है जैसा आपने कहा, इसके अलावा तेलंगाना के भीतर. बड़ी खबर इस वक्त आपको बता दें कि चुनाव की तारीखों का ऐलान कर दिया गया. मध्य प्रदेश में एक चरण में मतदान होगा, जैसा कि हम बता भी रहे थे कि यही संभावना थी. 17 तारीख तय कर दी गई. 17 नवंबर को मध्य प्रदेश में एक चरण में मतदान की तारीख आ चुकी है. छत्तीसगढ़ में दो चरण है और पहला चरण 7 नवंबर को, जबकि दूसरा चरण जो है 17 नवंबर को है. आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में 5.6 करोड़ जो है वोटर्स हैं और छत्तीसगढ़ में 2.3 करोड़ वोटर्स हैं. इलेक्शन कमीशन की तरफ से जानकारी दे दी गई है. मिजोरम, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, तेलंगाना सभी की तारीखें घोषित कर दी गई हैं. राजस्थान में 23 नवंबर को चुनाव होगा और तेलंगाना में 30 नवंबर को, लेकिन काउंटिंग की डेट जो है यानी कि जब नतीजे कब आएंगे, नतीजे आएंगे 3 दिसंबर को. ये बिल्कुल साफ हो चुका है. छत्तीसगढ़ में दो चरण में, मध्य प्रदेश में एक चरण में, राजस्थान में एक चरण में, तेलंगाना में एक चरण में, मिजोरम में भी एक ही चरण में चुनाव होगा और सबके नतीजे 3 तारीख तक आ जाएंगे. 5 तारीख तक इलेक्शन की प्रोसेस जो है वो कंप्लीट कर दी जाएगी. मुख्य चुनाव आयुक्त जो है राजीव कुमार, उन्होंने ये जानकारी दी है. उन्होंने ये बताया है कि ये जो चुनाव हो रहे हैं 5 राज्यों में, इसमें 679 विधानसभा सीटें हैं, जो कि पूरे देश भर की अगर विधानसभा की सीटों की बात की जाए तो 1/6 है, एक छठवां हिस्सा है. और घर से वोट की सुविधा जो है वो रहेगी, ये भी दे दिया गया है. लेकिन सबसे जरूरी बात उन्होंने कही कि जो वोटर इन्फॉर्मेशन स्लिप जो होती है वो एक हफ्ते पहले ही पहुंचानी पड़ेगी वोटर के पास, इसकी एक्सरसाइज कर ली जाए एक हफ्ते पहले ही. देखिए, नतीजा 3 दिसंबर को, मतदान 7 नवंबर को, ये छत्तीसगढ़ का बता रहे हैं आपको. छत्तीसगढ़ में दो चरणों में, पहला चरण 7 तारीख को है और नतीजा इसका 3 दिसंबर को. सभी के, पांचों राज्यों के नतीजे 3 दिसंबर को आ जाएंगे और मतदान 17 तारीख को भी है छत्तीसगढ़ में. दूसरा फेज है वो, दूसरा फेज 17 तारीख को है और कुछ ही देर में ये डिटेल भी आ जाएगी कि कितनी सीटों पर, कहां पहले चरण में कितनी सीटों पर होगा, दूसरे चरण में कितनी सीटों पर होगा. तो ये एक बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे हैं और चुनाव आयोग की तरफ से आखिरकार ऐलान कर दिया गया मतदान 7 नवंबर को. छत्तीसगढ़ का ये आप ग्राफिक्स जो देख रहे हैं ये छत्तीसगढ़ का बता रहे हैं हम आपको. और नतीजा 3 दिसंबर को, पहला चरण छत्तीसगढ़ में और दूसरा चरण 17 नवंबर को. तो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के साथ ही 5 राज्यों के जो चुनाव हैं उसकी तारीख उसका पूरा शेड्यूल जारी कर दिया गया है. और मध्य प्रदेश में एक चरण में जबकि छत्तीसगढ़ में दो चरण में चुनाव होने जा रहे हैं. नतीजे 3 तारीख को पांचों राज्यों के आ जाएंगे. इसके साथ ही इलेक्शन कमीशन की तरफ से जानकारी दी गई है कि जितनी भी एजेंसियां हैं उनको भी अलर्ट कर दिया गया, पूरी तैयारियां कर ली गई हैं.
यह भी जानकारी दी गई है कि कैसे मतदान होगा। सबसे खास बात ये इस बात का जिक्र किया गया है कि जो 80 प्लस उम्र के वोटर्स जो हैं उनके लिए घर से मतदान करने की सुविधा जो है वो उपलब्ध कराई गई है, और भी सारी फैसिलिटी, कई सारी फैसिलिटीज उनको दी गई है। 60 लाख से ज्यादा इस बार ये जो 5 राज्यों में चुनाव होने जा रहे हैं, 60 लाख से ज्यादा युवा वोटर्स इसमें जुड़े हैं और ये बहुत अच्छी बात है। और उन्होंने कहा कि ये हम प्रयास कर रहे हैं कि युवा वोटर्स हों, चाहे बुजुर्ग हों या फिर महिला वोटर्स हों, वो ज्यादा बड़ी तादाद में वे पहुंच सके मतदान केंद्रों तक, इसके लिए पूरी चुनाव आयोग जो है वो पूरी कोशिश करने में लगा हुआ है। इसके अलावा एक बड़ी बात उन्होंने कही है कि पोस्टल बैलेट जो है वो केवल फैसिलिटेशन सेंटर जो है वहीं पर आप इस्तेमाल कर पाएंगे। पहले यह होता था कि बाद में इस्तेमाल कर लिया जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं हो पाएगा, यह बहुत बड़ा फैसला है। उन्होंने यह भी बताया कि कई बार ऐसा होता था कि बहुत कम मार्जिन होता था और इससे चीजें बदल सकती थी और इसीलिए यह बड़ा फैसला लिया गया है। लेकिन मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के लिए बड़ी खबर क्या है? मध्य प्रदेश के लिए खबर यह है कि एक चरण में चुनाव होगा, छत्तीसगढ़ के लिए खबर यह है कि दो चरण में चुनाव होगा। मध्य प्रदेश की तारीख 17 नवंबर है, नतीजे 3 दिसंबर को ही आएंगे। छत्तीसगढ़ की तारीख जो है वो 7 नवंबर और 17 नवंबर है। ललित के पास चलते हैं, सीधे ललित के पास चलते हैं। ललित, ओवर टू यू। शुरुआत से हम ये कह रहे हैं कि महासंग्राम का जो